तो सॉरी गाइस, मैं ऑडियो ही ऑन करना भूल गया था। अगर आपको मेरी आवाज़ आ रही है तो बता देना। सामने लोग दिख गए हैं। ओह शिट। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं हम विक्ट्री हो चुके हैं। तो यहाँ पे कोई है नहीं। ओह शिट। गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं सामने कोई है। और हाँ वो था, ऊपर था, यहाँ पे खड़ा था।
गाइस विक्ट्री हो गया, मेरा ट्रिपल किल है और यहाँ मेरा नाम भी आ गया है। तो गाइस अभी तो फिलहाल सामने कोई दिख नहीं रहा है। दोस्तों सामने ये एक एनिमी आया है, उसका हेडशॉट पड़ा पर किल मेरा नहीं हो पाया। और भाई इतने सारे लोग नॉक हो चुके हैं। तो गाइस मैं नॉक हो गया था पर मेरे पास इंजेक्शन था, इसलिए फिर मैं रिवाइव हो गया। मैंने एक मेड किट लेके अपनी हेल्थ फुल कर लिया। सामने से एक बंदा आ ही रहा है। ओह शिट, अरे यार ये हम जीत सकते हैं, वो शॉटगन निकाल लेनी चाहिए थी। चलो कोई नहीं, ये वाला सब पक्का जीतेंगे। क्या वो अपने पास M249 भी है। मुझे बस कोई अच्छी स्नाइप लोकेशन मिल जाएगी ना तो अपना बूए पक्का है। वैसे हाँ मैं AWM चलाता नहीं हूँ, M249 चलाता हूँ। मुझे अच्छी भी नहीं लगती वो उतनी AWM, मुझे असॉल्ट राइफल ज़्यादा अच्छी लगती है। लेकिन हाँ मैं असॉल्ट राइफल से स्नाइप करने में बहुत अच्छा हूँ। अभी तो कोई दिख नहीं रहा है इसलिए अभी आगे ही जाऊँगा। उधर पे था कोई। गाइस सभी नॉक हो चुके हैं यहाँ पर। मैंने एक को तो नॉक किया लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। शिट गाइस शिट। शिट गाइस मैंने पूरी कोशिश की लेकिन हम जीत नहीं पाए। अब इस वीडियो में कुछ स्पेशल भी नहीं हुआ कि इसका टाइटल कुछ अलग हो। ओ गाइस नीचे देखो, हमारे पैर धंसे हुए थे जब मैप शुरू हुआ था। मैंने पहली बार ही नोटिस किया ये। अभी हम पहला मैच फुल रश खेलेंगे ताकि हमें पता चल जाए आगे वाली टीम ताकतवर या कमज़ोर है। अगर ताकतवर होगी तो स्नाइप रश करेंगे। ओ गाइस मुझे तो लग रहा है ताकतवर नहीं है क्योंकि इतने सारे बंदे मिलके मुझे जल्दी नहीं मार पाए। लेकिन हाँ अगर हम पीपल खेलते तो मरने कोई चांस नहीं थे।
वैसे जो भी बंदा है जिसको हम अभी देख रहे हैं, इसको कुछ भी नहीं पता, ये मेडिकेट भी नहीं लगा रहा है। अब ये मेडिकेट लगा रहा है, और जब जोन आ गया तब मेडिकेट लगा रहा है। वाह भाई वाह। गाइस सामने बंदा है, उसको वो भी नहीं दिख रहा है, और डीजे लोग ले रखा है। पर इसको ये नहीं समझ में आया कि डीजे लोग को यूज़ करने का ये सही टाइम नहीं है। जब फाइट होएगी तब सही टाइम है डीजे लोग को यूज़ करने का। हमारे पास है नहीं, इसलिए हमें पता नहीं है। और ऊपर से लोगों ने भी देख लिया था इसको डीजे लोग की एबिलिटी यूज़ करते हुए। अब गाइस हम खेलने वाले स्नाइप, और फार्मर्स आ चुकी है जो कि स्नाइपिंग में बहुत मदद करती है। गाइस वो भी पूरा स्नाइपिंग खेल रहा है। ये सब के सब कूद चुके हैं नीचे। एक तो मेरे सामने आते हुए दिख चुका है। और गाइस जोन आ गया, अब हमें भी जाना ही पड़ेगा। बस तुम्हारे भाई ने मैच जिता दिया। वैसे हमारे पास क्या कहते हैं वुड पैकर भी आ चुकी है। गाइस हम पहुंचे नहीं, उससे पहले बंदों को गोली पड़ना भी शुरू हो गई। मार कौन रहा है भाई, ये दिख नहीं रहा। ये रहा, 52 का डैमेज गया है। ये रहा, यहीं से उसकी सारी हरकतें दिख रही हैं। ओ शिट, मारा किसने पहले ये तो दिखाओ। दिख गया किसने मारा, उससे ग्लू वॉल लगाऊं। ओ शिट यार, P90 थी। कोई बात नहीं गाइस, वो भी नॉक हो गया। मुझे पता कोई रिवाइव नहीं करने वाला। और
और गैस 10 o'clock हो गए। मैंने रिमाइंडर सेट कर रखा था और मेरे हारने से पहले मतलब मरने से पहले हम जीत गए, इसलिए मेरी गन्स भी नहीं जाएंगी। और भाई ये बहुत अच्छा था। अरे यार मेरी लेवल 1 की वैसे डैमेज भी नहीं हुई थी। तो हेड पे पड़ी थी गोली। हाँ हेड पे पड़ी थी। एक रिपेयर किट लूँ, नहीं पहले ग्लू वॉल और एक रिपेयर किट ले लेता हूँ। और कोई गन भी नहीं आएगी। और एक दो ब्लेड ले लेता हूँ बस। और कुछ नहीं चाहिए गाइस, और कुछ नहीं चाहिए। अरे मारा किसने भाई? हेलो, कोई रिवाइव कर दो, रिवाइव कर। गाइस मेरे पास इंजेक्शन था और 10 o'clock हो चुके हैं रात के। ये लास्ट मैचेस के बाद मैं भी सोने जाऊंगा, लेट हो जाएगा नहीं तो। गाइस हमारी विक्ट्री हो गई, वाह। गलत जगह चले गया। अब तो भाई मैं सबसे पहले एक गन खरीदूंगा, बाकी कुछ आए ना आए, बस गन जरूर खरीदनी है। गाइस मेरे पास एक अच्छा आइडिया है, खतरनाक वाला। मैं यहाँ से भागते भागते जाऊँगा, नीचे से ही घूम जाऊँगा और उनके ऊपर नेड फेंक दूंगा। ओह शिट, ये नहीं होना चाहिए था, ऐसा नहीं होना चाहिए था। ओ भाई साहब, एक बंदा नॉक भी हो गया। भाई नेड फेंकने की बात मैं वापस तो नहीं ले रहा, फेंकूंगा तो ज़रूर। अरे मैं कूद क्यों नहीं पा रहा? हाँ हाँ पहुँच गया। मार कौन रहा यार? शिट यार, मैंने तो कुछ किया भी नहीं, नेट भी नहीं फेंका मैंने, मुझे कोई दिखा ही नहीं। देखो मैं सबसे पीछे हूँ 2 किल के साथ। गाइस आज के लिए बस इतना ही। तो ठीक है, बाय। गाइस अगर आपने वीडियो देख ली तो जल्दी जाके वीडियो को लाइक कर दो, और चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और जैसे ही नूला गोली चला रही थी अभी, ऐसे ही जाके बेल आइकन को भी ढाई करके गोली मार के ऑल पे सिलेक्ट कर दो। और अगर आपने सब कुछ कर दिया, वीडियो को लाइक भी कर दिया, तो बहुत अच्छी बात है। बस एक प्यारा सा कमेंट कर दो बस। थैंक यू, आज के लिए बस इतना ही, बाय।